मेरे भाई अल्लाह का करिश्मा देखिए, मैयत को कब्र में दफन के 2 दिन के बाद कब्र से आवाज आता है। पहले आप वीडियो देखिए। अपना लाइफ में नहीं देखे हैं ना सुने हैं। देखिए भाई को मरने का और मिट्टी देने का 2 दिन हो चुका था, लेकिन 2 दिन के बाद कब्र से आवाज आ रहा था भाई। लास्ट में आया, पूरा पब्लिक देख सकते हैं, इसको कब्र से निकाला जा रहा है और जिंदा है भाई। अल्लाह का करिश्मा देख सकते हैं दोस्तों, ये रियल है, बंगाल का है दोस्तों। आप लोग बोलेगा फेक है, ये आई वाला वीडियो है, तो ऐसा कुछ नहीं है मेरे दोस्त, मेरे अल्लाह का कुदरत है। अगर अल्लाह से मोहब्बत है तो प्लीज इस वीडियो को शेयर कीजिए दबा करके और लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भेजिए ताकि सब कोई देखे दोस्तों। देख सकते हैं आप लोग, कितना पब्लिक है दोस्तों, देख सकते हैं। सब कोई वीडियो बना रहा है, देखिए निकाल रहा है उसको जिंदा।